सो अभी भी फाइनल तो नहीं है, बट अभी हम उस मोड़ पे हैं जो मैंने काफ़ी दफ़े यूट्यूब पे देखा था, जिसमें कपकोट के लिए लेफ्ट वाला रास्ता रहता है, तो वो रास्ता उधर है, वो ब्रिज भी उधर है। मैं अभी गाड़ी के अंदर हूँ, शांति से बैठ गया हूँ, क्योंकि अभी गैजेट्स को सही पहुँचाना ज़्यादा ज़रूरी है और यहाँ पर बारिश शुरू हो चुकी है। अब कपकोट ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से, बट उसका भी पैसा ऑलमोस्ट वही लग रहा है यहाँ पर भी, क्योंकि टैक्सी है, बसेस जा नहीं रही। अब देखते हैं अभी आगे की अपडेट। बाकी इट्स ऑल गुड। दिस मोमेंट इज समथिंग इज़ वेरी calming for me, क्योंकि just before I'm shooting this, I guess for around 25 minutes I was completely lost that what I'm gonna do। बस बैग्स की मुझे ड्यूरेबिलिटी पता नहीं इतनी, क्योंकि मैंने चेक नहीं करी कि गीले होंगे तो सूखेंगे कि नहीं, क्योंकि अभी पीछे मैं 2 बार गैजेट्स को वाटर डैमेज करके कर चुका हूँ। सो यस, 2 पोंचो लिया, बहुत बढ़िया चीज़ है। 2 हो गए हैं तो घर में भी काम आ जाएंगे। तो एक में बैग को रख लिया है, एक ये उड़ा था, और उसके बावजूद भी वो बैग जैसा लाद का नहीं सकते तो लाद के लाए हैं। उसमें भी खैर 2 बैग हैं, एक जूता है, आ गया है। ज़्यादा हौच पौच नहीं करना पड़ा, मतलब गीला होना बट लगेज के साथ थोड़ा सा हेक्टिक हो जाता है, तो नहीं हुआ है थैंकफुली। थोड़ा सा पैसा देना पड़ेगा उनको, बट हो जाएगा। अभी मैं रुकूँगा, थोड़ा सा और सामान देखता हूँ और फिर बात करते हैं बाद में। बॉय बॉय, लव यू एवरीवन। It's